B b ball. C c cat. D d dog. F frog. G g goat. H hand. J jug. K kite. L lion. M mango. N nut. P parrot. Q queen. R rabbit. S soap. T teddy. V vulture. W watermelon. K x-ray. Yak. Z zip. तो बच्चों हमको क्या याद रखना है, जब भी हम कॉन्सोनेंट्स को बोलेंगे तो कॉन्सोनेंट्स बोलते वक्त हमारे माउथ से जो थोड़ी सी एयर निकलती है ना, दैट विल इंटरप्ट द पोजीशन ऑफ योर टंग, टीथ और लिप्स। जैसे ही आप बोलोगे क, आपके माउथ से जो भी साउंड निकलेगी वो थोड़ा सा इंटरप्ट करेगी आपकी टंग को, टीथ को या लिप्स को। थैंक यू फॉर वॉचिंग।